note down a question that name a material having high, very high refractive index. Do you know? Diamond. And how much? 2.4. Very good. So note it down. You had seen ki air ka 1 hai, water ka 1.3 hai, glass ka 1.5 hai. Diamond is a material having very high refractive index comparatively, and that is 2.4. Refractive index of diamond is 2.4. That is very, very high value, right? There are two types of refractive index: absolute refractive index and relative. Absolute and relative refractive index. Absolute refractive index means refractive index of any substance with respect to water, with respect to air. जब हम किसी भी substance का refractive index with respect to air mention करते हैं, that means we are mentioning it absolute refractive. So that means अभी तक मैंने जो आपको values बताई हैं water की, glass की, they are absolute refractive indices of water and glass. ठीक है? So absolute refractive index of water is 4/3. Absolute refractive index of glass, because it is with respect to air, is 3/2. So refractive index of any substance with respect to air, that is called absolute refractive index. ठीक है? Now relative refractive index. Relative means refractive index of one substance with respect to the other. For example, मैंने water का with respect to glass calculate करना है, इन दोनों का आपस में निकालना है, तो वो होगा refractive index of this medium, ये जो subscript है वो main है, divided by refractive index of the other medium. This is called compound slab formula also. This is also called compound slab formula. So for example, refractive index of glass with respect to water I want to find. So that will be refractive index of glass divided by refractive index of water. So values put karein, glass ka kitna 3/2, water ka kitna 4/3. So this will be 9/8. So this is how we can find refractive index of one medium with respect to the other. Yes? Compound slab. SLAB slab formula. इसको कहते हैं compound slab. Suppose we have a slab made up of water and glass. आधी वो water से बनी है, आधी glass से बनी है. So we want to find refractive index of glass with respect to water. So ये जो subscript है ये main होता है. So glass का divided by water का. When we put in the values, we can do this. And what if we want to find refractive index of water with respect to glass, तो हम reverse कर देंगे. अगर आपने इन दोनों को interchange करना है, तो one over कर दोगे, तो ये interchange हो जाएंगे. ठीक है? Otherwise we used to do the proofs also, but now proofs are not in your syllabus. तो इसका answer हो जाएगा 8/9. In place of 9/8, it will be 8/9. Is that clear? So this is about refractive index. Now let us start with lens. What is a lens? It's a transparent medium capable of refracting light. Likh lo lens ki definition. It's a transparent medium capable of refracting light, capable of bending light. So there are two types of lenses, convex lens and concave lens. Okay? Convex lens is thicker in the middle, thin at the edges. Convex lens is thicker in the middle, thinner at the edges. ये देख रहे हो ना? For example, our eye lens. Eye lens जो है वो convex lens. For example, eye lens is a convex lens. Mostly convex lens use करते हैं, because this is the converging lens. It can form real and virtual images both.
तो इसका नेचर कन्वर्जिंग है, सो दैट्स व्हाई इट इज आल्सो कॉल्ड कन्वर्जिंग लेंस. एंड कंकेव लेंस, इट इज थिनर इन द मिडल, थिकर एट द एजेस, एंड इट इज कॉल्ड डाइवर्जिंग लेंस बिकॉज ऑफ इट्स नेचर. इट कैन ऑलवेज फॉर्म वर्चुअल इमेज ओनली, ये हमेशा वर्चुअली बना सकते हैं. ठीक है, सो डेफिनेशंस आर क्लियर. कन्वेक्स लेंस थिकर इन द मिडल, थिनर एट द एजेस. कंकेव लेंस थिनर इन द मिडल, थिकर एट द एजेस. कंकेव लेंस बहुत कम यूज होता है, सबसे ज्यादा वैसे कन्वर्जिंग लेंस, कॉन्वेक्स लेंस यूज होते हैं. टर्मिनोलॉजी रिलेटेड टू लेंसेज नाउ, टर्मिनोलॉजी. सो फर्स्ट टर्म इज ऑप्टिकल सेंटर, बिल्कुल वैसे ही है, काफी मिलती जुलती है. ऑप्टिकल सेंटर, ओ, सेंटर ऑफ द लेंस इज कॉल्ड ऑप्टिकल सेंटर. दिस इज ओ, ओ, सेंटर ऑफ द लेंस इज कॉल्ड ऑप्टिकल सेंटर. तो ऑप्टिकल सेंटर की डेफिनेशन है सेंटर ऑफ द लेंस. सेंटर ऑफ द लेंस इज कॉल्ड ऑप्टिकल सेंटर. ठीक है, लाइन पासिंग थ्रू ऑप्टिकल सेंटर इज कॉल्ड प्रिंसिपल एक्सिस. वहां पे हम पोल में से पास करा रहे थे, यहाँ पे ओ में से करा. सो प्रिंसिपल एक्सिस, लाइन पासिंग थ्रू ऑप्टिकल सेंटर, लाइन पासिंग थ्रू ऑप्टिकल सेंटर इज कॉल्ड प्रिंसिपल एक्सिस. एंड ये दोनों साइड पे हम ड्रॉ करेंगे, क्योंकि यहाँ पे एक मीडियम से दूसरे मीडियम में लाइट जाएगी, तो दोनों साइड्स का हमें यू हैव टू टेक केयर ऑफ बोथ द साइड. लाइन पासिंग थ्रू ऑप्टिकल सेंटर, लाइन पासिंग थ्रू ऑप्टिकल सेंटर इज कॉल्ड प्रिंसिपल एक्सिस. देन नेक्स्ट टर्म इज फोकस. फोकस, अब देखो दोनों साइड पे हम फोकस मार्क करते हैं, वही रूल है. इफ अ रे इज पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस, ये हम सेंटर से बेंड करेंगे हमेशा, किसी भी रे को लेंस के सेंटर से हम बेंड करेंगे. तो अगर कोई रे पैरेलल है फोकस में से मीट पास करेगी, टेक वन मोर रे, इट विल आल्सो पास थ्रू फोकस. सो फोकस इज अ पॉइंट ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस एट विच all the rays initially parallel to the principal axis meet or converge after refraction. ab aap reflection nahi refraction bol rahe ho, ab light bend ho rahi hai, medium change ho raha hai, glass se air, lens is made up of glass, usse ye bahar aa rahi hai to isliye bend ho jati hai. you can draw as many rays as you want. Don't forget to put the arrow. हाँ लिखो focus की definition, convex lens के focus की. It's a point on the principal axis. It's a point on the principal axis at which all the rays initially parallel to the principal axis, at which all the rays initially parallel to the principal axis converge after refraction, meet ya converge, converge or meet after refraction. Haan ji, ha wahan pe appear to come out, appear to diverge, banati hongi. तो ये इस पॉइंट को हम बोलते हैं फोकस. तो इसलिए इसकी फोकल लेंथ, फोकल लेंथ लिख लो नेक्स्ट, उसका बनाते हैं अभी. फोकल लेंथ, नाउ इन केस ऑफ लेंसेज ऑल द डिस्टेंसेज आर मेजर्ड फ्रॉम ओ, यहाँ पे पोल से नहीं ऑप्टिकल सेंटर से मेजर करते हैं. सो डिस्टेंस बिटवीन
डिस्टेंस बिटवीन ऑप्टिकल सेंटर एंड फोकस, ये डिस्टेंस दैट इज कॉल्ड फोकल लेंथ. डिस्टेंस बिटवीन ऑप्टिकल सेंटर एंड फोकस इज कॉल्ड फोकल लेंथ, दैट इज कॉल्ड फोकल लेंथ. क्लियर? अब इधर आ जाओ. एक रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल है, ये इस तरह से जाएगी. इट विल गेट डाइवर्स ऑन प्रोड्यूसिंग बैकवर्ड. इट विल अपीयर टू कम आउट ऑफ अ पॉइंट. ऐसे लगेगा कि ये पॉइंट से बाहर आ रही है, बिल्कुल जैसे कॉन्वेक्स मिरर में किया था. बट द डिफरेंस वॉज कि देयर वी यूज टू बेंड इट बैक, वो रिफ्लेक्शन थी. यहाँ पे इट इज पासिंग थ्रू द मीडियम गोइंग ऑन द अदर साइड. सो टेक केयर, लेंस में रे दूसरी साइड पे जाएगी हमेशा, चाहे डाइवर्ज कर रही है पर उधर करेगी, वापस नहीं जाएगी. मिरर में हम वापस भेजते, वहां रिफ्लेक्ट हो रही थी, यहाँ रिफ्रैक्ट हो रही. ठीक है, टेक अनदर रे. अब ये भी इस तरह से डाइवर्ज होगी, ऐसे लगेगा फोकस में से आ रही. It will appear as if it is passing through, it is coming out of focus. So you will write, it's a point on the principal axis. It is a point on the principal axis from which all the rays. It's a point on the principal axis from which all the rays initially parallel to the principal axis, from which all the rays initially parallel to the principal axis appear to diverge after refraction. Appear to diverge after refraction. Appear to diverge after refraction. इधर भी और rays बनानी है तो बना सकते हैं, otherwise it's okay. ठीक है, तो यहाँ पे focal length क्या हुई है? This much is will be the focal length. यहाँ पे हुई ना focal length. तो किसकी focal length positive है? जिसकी right side पे. So note it down. Convex lens is having positive focal length because it is to the right of O. Those distances will be positive that are to the right of optical center, or the left pe ho negative honge, wahi sign convention hai. So focal length of concave lens would be negative. वैसे हम दोनों साइड पे f मार्क करते हैं, और क्योंकि यहाँ पे सेंटर ऑफ कर्वेचर नहीं होता तो 2f भी मार्क करते हैं, दोनों साइड पे करते हैं बस, क्योंकि एक मीडियम से दूसरे मीडियम में रे जानी है. So we have to mark the points on both the sides. ठीक है, सो दिस वॉज टर्मिनोलॉजी रिलेटेड टू द लेंस. नाउ रूल्स फॉर इमेज फॉर्मेशन. अगेन आई विल बी ड्रॉइंग द रूल साइड बाय साइड फॉर बोथ द लेंसेस. नहीं, इसीलिए हम उसका डबल मार्क कर लेते हैं, 2f. एफ के बाद 2f मार्क करेंगे. देखो अभी बनाते हैं. Rules for image formation. First, वही है. Any ray parallel to principal axis will pass through focus after refraction. कंकेव के केस में अभी हमने ड्रॉ किया था सेम वे. फर्स्ट रूल, एनी रे पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस विल पास थ्रू फोकस और अपीयर टू कम आउट ऑफ फोकस इन केस ऑफ कंकेव लेंस. सो सी, दिस इज कन्वेक्स लेंस, ये कन्वेक्स लेंस है, ये देखा हुआ है ना आपने. थिक इन द मिडल, थिन एट द एजेस, एंड दिस इज
कंकेव लेंस, सेंटर में थिन है और साइड्स पे ये थिक है, यहां से थिक है, ठीक है। सो दिस इज कॉनकेव लेंस एंड दिस इज कन्वेक्स लेंस। आप टच करके देख सकते हो, ये सेंटर में मिडल में थिन थिक है और ये मिडल में अंदर को है, ऐसे ये यहां से थिन है, साइड से थिक है, दिस इज कंकेव लेंस, ठीक है। और ये कन्वेक्स, ठीक है, ये देख लो एक बारी पास होंगे। एनी रे पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस विल पास थ्रू फोकस, और इसमें आप कहोगे विल अपीयर टू कम आउट ऑफ फोकस। ठीक है, सेकेंड रूल इज रिवर्स अगेन, बिल्कुल वैसे ही रिवर्स है ये, जैसे मिरर्स में रिवर्स था। अब इधर भी फोकस बनाया हमने, so if any ray is incident on the lens after passing through focus it will go parallel to the principal axis but on the other side it will go parallel to the principal axis, dekhiye reverse of first rule, if any ray is incident on the lens after passing through focus it will go parallel to the principal axis but on the other side, wapas nahi bhejna, wo to reflection ho jayegi, उसी साइड पे वापस नहीं जाएगी, दूसरी साइड पे जाएगी, लेंस में ध्यान रखना, ठीक है। वही इसका रिवर्स है, इफ एनी रे स्ट्राइक्स द लेंस आफ्टर पासिंग थ्रू फोकस, इफ द रे स्ट्राइक्स द लेंस आफ्टर पासिंग थ्रू फोकस देन इट गोज पैरेलल टू पीए, प्रिंसिपल एक्सिस को पीए लिख लिया अगर, then it goes parallel to principal axis. अब यहां पे देखो कैसे बनाऊंगी, अब कोई रे है फोकस में से आपकी लग रही है, ये देखो हमने बनाया ऐसे है, फोकस में से आपकी लग रही है, वहां तक तो जा ही नहीं सकती कि लेंस तो यहीं पे, अगेन इट विल गो पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस, जाना दूसरी साइड वही है। क्लियर, मैं फर्स्ट रब कर रही हूं। बच्चे इतना दो मिनट का काम है, व्हाई यू आर टेकिंग सो मच टाइम, हरी अप, ये उससे मत करो, ये डीज वगैरह से घर जाके करना, स्केल से कंपास अभी नहीं यूज करनी, अभी फटाफट नोट करो। थर्ड रूल है, इफ द रे पासेस थ्रू ओ इट गो स्ट्रेट, नो बेंडिंग टेक्स प्लेस, मिरर में सी में से वापिस आती थी, यहाँ वापिस नहीं आएगी, चली जाएगी, नो रिफ्रैक्शन, बिकॉज फॉर नॉर्मल इंसिडेंस नो रिफ्रैक्शन टेक्स प्लेस, नो बेंडिंग टेक्स प्लेस, ये याद रखना, नॉर्मल इंसिडेंस के लिए रिफ्रैक्शन होती ही नहीं है, सो दिस विल बी द केस ऑफ नॉर्मल इंसिडेंस। तो यहाँ पे भी वापिस आने के लिए एरो नहीं बनाना, लेंस में नहीं बनाना, ठीक है, मिरर में इट विल रिट्रेस इट्स पाथ बट इन लेंस इट विल नॉट। सो देर आर थ्री रूल्स फॉर इमेज फॉर्मेशन। थर्ड रूल, एनी इफ एनी रे पासिस थ्रू ओ इट गोज अनरिफ्रैक्टेड, इट विल नॉट गेट रिफ्रैक्टेड, इट विल गो स्ट्रेट। नेक्स्ट है सिक्स केसेस ऑफ इमेज फॉर्मेशन बाय अ कॉन्वेक्स लेंस, काफी मिलते जुलते हैं ये, जैसे हमने कॉनकेव मिरर के किए थे वैसे ही कॉन्वेक्स लेंस के हैं, सिक्स केसेस हैं।
तो वो देख लो, रिजल्ट्स आर ऑलमोस्ट द सेम, बस हम उसको लेंथ के लिए बना रहे हैं. फर्स्ट है ऑब्जेक्ट एट इंफिनिटी, वी विल स्टार्ट फ्रॉम डिस्टेंट ऑब्जेक्ट, वेरी फार अवे ऑब्जेक्ट. तो दोनों साइड पे एफ एंड टू एफ मार्क करना है आपने, इक्वल डिस्टेंस लेके मार्क करोगे. ठीक है, बना लो ये. क्लियर? एफ एन टू एफ, एफ एन टू. अब ऑब्जेक्ट एट इंफिनिटी है तो वही पैरेलल मीम आएगा. तो पैरेलल है तो अकॉर्डिंग टू रूल वो फोकस में से पास करेंगे तो इमेज कहाँ बनेगी? वो ये वही वाला केस है. तो इमेज बनी फोकस पे, रेज आर एक्चुअली कटिंग, इट इज रियल, रियल इज इन्वर्टेड एंड यू कैन सी इट इज पॉइंट साइज, वेरी वेरी स्मॉल पॉइंट साइज. So these are characteristics of the image formed in this case. So draw the first case. ठीक है, सेकंड केस. अब थोड़ा पास ले आए, ऑब्जेक्ट बियॉन्ड टू एफ, इन प्लेस ऑफ पी यहाँ पे टू एफ है, उसका डबल. तो अगेन द टिप इज ड्रॉ द ऑब्जेक्ट बियॉन्ड टू एफ, थोड़ा मार्जिन लेकर बनाइए, काफी पीछे रखिए इसको. ऑब्जेक्ट बियॉन्ड टू एफ, ठीक है. तो यहां पड़ी है, वन रे पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस विल पास थ्रू फोकस. पहले एक रे बना लो, वो हमेशा रादर लेंथ में केसेस आर वेरी इजी. ऑलवेज यू विल पास वन रे थ्रू फोकस, अनदर थ्रू ओ, बस ये करते जाना है अपने आप, अपनी इमेज बनती जाएगी. तो सेकेंड रे डायरेक्टली ओ में से ले लेनी है, ये जहां पे कट करेगा ये बिटवीन एफ एंड टू एफ, यहाँ इमेज बनती. तो इन केस ऑफ लेंस इमेज फॉर्मेशन इज मच इजियर, इट इज फॉर्म बिटवीन एफ एंड टू एफ, रियल इन्वर्टेड एंड डिमिनिश्ड, डिमिनिश्ड. बच्चे डोंट यूज स्केल, ड्रॉ विद फ्री हैंड, घर जाके इसको आप कर सकते हो. ठीक ठीक है, ये कंपास छोड़ दो अभी, आप कॉपी तो खोलो. व्हाट आर यू डूइंग? नॉट ड्राइंग, बना नहीं रहे? आते हैं, आ जाओ फिर अगला आप बनाओ. कम थर्ड केस, नाउ वी ब्रिंग द ऑब्जेक्ट क्लोजर, ऑब्जेक्ट एट टू एंड. चलो अपने आप बनाओ, बिल्कुल वैसे ही करते जाने. वन रे यू विल ऑलवेज मेक इट पास थ्रू O एंड अनदर थ्रू फोकस. अब एट टू एफ है, ठीक है, सेम सेम डिस्टेंस पे ऑलमोस्ट ले लो फोकस में से, और सेकेंड रे आपकी O में से. तो ये बिल्कुल टू एफ पे बननी चाहिए. डोंट फॉरगेट टू पुट द एरोस. So object will be formed at 2F, real inverted same size. So
तो ये मैग्निफिकेशन माइनस वन वाला केस है, ठीक है। इन दिस केस मैग्निफिकेशन इज माइनस वन। ड्रॉ द थ्री केसेस फर्स्ट। बनाइए अब बिटवीन एफ एंड टू एफ इन द सेम वे। बिटवीन एफ एंड टू एफ अगेन वन रे इज पैरेलल, पास इट थ्रू फोकस, सेकंड रे पास थ्रू ओ। तो ये बियॉन्ड टू एफ बनी, रियल इन्वर्टेड मैग्निफाइड बियॉन्ड टू एफ। बियॉन्ड टू एफ रियल इन्वर्टेड मैग्निफाइड। सो यू कैन सी एज वी आर ब्रिंगिंग द ऑब्जेक्ट क्लोजर टू द लेंस द साइज ऑफ इमेज इज इंक्रीजिंग। बिल्कुल वैसे जैसे मिरर में हो रहा था, साइज ऑफ इमेज गोज ऑन इंक्रीजिंग और इसका डिस्टेंस भी दूर होता जा रहा है। पहले एफ पे बनी थी, फिर एफ और टू एफ में बनी, फिर टू एफ पे बनी, फिर बियॉन्ड टू एफ बनी। तो इमेज दूर जाती जा रही है लेंस के, हम ऑब्जेक्ट को क्लोज लाते जा रहे हैं, ठीक है। फिफ्थ केस एट फोकस। एट फोकस एट फोकस में भी वही है, एक आपने प्रिंसिपल एक्सिस जो फोकस में से निकालनी है, सेकेंड आपने ओ में से निकाल देनी। बोथ विल बी पैरेलल, पैरेलल होंगी दोनों, तो इमेज विल बी फॉर्मड एट इंफिनिटी, बहुत आगे जाकर, और विल बी हाईली मैग्निफाइड। जितनी आगे बनेगी उतनी ही मैग्निफाइड हो, इमेज विल बी हाईली मैग्निफाइड। राइट, फाइव केसेस हो गए, रियल इमेज बनी फाइव केसेस में, बिल्कुल कॉनकेव मिरर की तरह, दिस इज कॉन्वेक्स लेंस। लास्ट केस वर्चुअल इमेज बिटवीन एफ एंड ओ व्हेन द ऑब्जेक्ट इज सिक्स्थ केस। अब यहां रख दी बिटवीन एफ एंड ओ, तो वन रे पैरेलल प्रिंसिपल एक्सिस विल पास थ्रू फोकस एंड अनदर रे विल पास थ्रू ओ, दे विल नेवर मीट इन दिस डायरेक्शन। सो टू गेट द इमेज वी प्रोड्यूस देम बैक, जहां पे मीट करती है मीट करने दो, और ये वर्चुअल इरेक्ट मैग्निफाइड इमेज ऑन द सेम साइड ऑफ ऑब्जेक्ट बन गई। ये डॉटेड बनानी है, ठीक है, और ये बेंड नहीं करनी है, सीधा ले जाओ जहां मर्जी बने, जितनी मर्जी दूर बने नो प्रॉब्लम। तो ऑब्जेक्ट इज इमेज इज वर्चुअल, इट्स इरेक्ट, इट्स मैग्निफाइड, वर्चुअल इरेक्ट एंड मैग्निफाइड इमेज इज फॉर्म हियर। हाँ, इन केसेस के ऊपर ही क्वेश्चन आते हैं। ओके, ऑल द सिक्स केसेस आर क्लियर। एंड इन द लास्ट केस कन्वेक्स लेंस इज कॉल्ड मैग्नीफाइंग ग्लास। फॉर दिस पोजीशन ऑफ द ऑब्जेक्ट कन्वेक्स लेंस इज कॉल्ड मैग्नीफाइंग ग्लास। जब हम मैग्नीफाइंग करते हैं, हम इस पोजीशन में रखते हैं हम ऑब्जेक्ट को, वो जब एफ फोर ओ के बीच में आती तब हमें मैग्निफाइड दिखते हैं, ठीक
ठीक है, सो दिस इज कॉल्ड मैग्नीफाइंग ग्लास और इवन सिंपल माइक्रोस्कोप इन दिस केस. सो इन द लास्ट केस कॉन्वेक्स लेंस विल बी कॉल्ड मैग्नीफाइंग ग्लास और इवन सिंपल माइक्रोस्कोप भी कहते हैं. सिंपल माइक्रोस्कोप में एक ही लेंस होता है, यही होगा. द माइक्रोस्कोप दैट यू यूज इन बायो लैब दैट इज कंपाउंड माइक्रोस्कोप, जिसमें दो दो लेंस होते हैं, दोनों कॉन्वेक्स होते हैं. तो हो गए कॉन्वेक्स लेंस के केस. अब कॉन्वेक्स मिरर की तरह कंकेव लेंस के देयर विल बी ओनली टू केस, ऑब्जेक्ट एट इंफिनिटी और एनीवेयर एल्स. उसमें बिकॉज इट फॉर्म्स ऑलवेज वर्चुअल इरेक्ट एंड डिमिनिश्ड इमेज ऑफ द ऑब्जेक्ट. If you miss something, you can see the video. ठीक है, heading दे दो, image formation by concave lens. Concave lens. Object at infinity का already हमने बना लिया, focus वाला diagram है वही. फोकस में से अपील लग रही है, ये फोकस में नहीं बन रही. ठीक है, तो कहां पे बनी इमेज? फोकस पे. अपीयर टू मी सो दैट इज वर्चुअल, दैट इज इरेक्ट एंड वेरी स्मॉल डिमिनिश. ठीक है, कंकेव लेंस का ये हम बना चुके हैं ऑलरेडी. ये हो गया. ऑब्जेक्ट एनीवेयर एल्स, ऑब्जेक्ट एनीवेयर एल्स. और कहीं पे भी पढ़ी हो, वी डोंट स्पेसिफाई. तो एक रे बनाइए पहले जो फोकस में से आपकी लग रही है. ड्रॉ दिस रे फर्स्ट जो फोकस में से आपकी लग रही है. ठीक है, फोकस में से आपकी लग रही, डॉटेड बना रहे. सेकंड रे सीधी ओ में से निकाल दो, पहली रे को कट करेगी. सेकंड रे स्ट्रेट वे पास थ्रू हो, इट विल कट इट हियर. So here virtual, erect and diminished image will be formed. Virtual or specify नहीं करेंगे location. Virtual, erect. Virtual, erect and diminished image will be formed. Okay. Virtual, erect and diminished image. So three characteristics are always the same. Image is virtual, erect and diminished. So concave lens always forms virtual erect, and that's why because of its nature it is called diverging. It's called diverging lens. ठीक है, अब बस दो फॉर्मूले नोट कर लो लेंसेज के जो हैं. हमारा ये चैप्टर ओवर हो गया, अब हम इसकी एक्सरसाइज करेंगे नहीं. तो अब यहाँ तक करके आप मुझे कॉपी भेज दीजिए. हाँ जी, पावर वही फॉर्मूला बता रही हूँ, कल नहीं है उसका, मैंने आपसे पहले ले लिया, कल नहीं लगी. लेंस फॉर्मूला है एक, बस लेंस फॉर्मूला. इन प्लेस ऑफ प्लस यहाँ पे माइनस आ जाता है, वन ओवर वी माइनस वन बाय, दिस इज लेंस फॉर्मूला. और मैग्निफिकेशन फॉर्मूला में एच टू ओवर एच वन तो है, प्लस वी बाई यू हो जाता है इन प्लेस ऑफ माइनस वी बाई. फॉर लेंस प्लस वी बाई यू. For lens, for mirror it was minus v by u. For lens it will be plus v. और एक formula हमारा power of a lens, वो भी note कर लीजिए, definition लिख लेंगे हम बाद में. Power of a lens is one over focal length, reciprocal of focal length. और इसका unit है diopter, denoted by d. Diopter is the unit of power of a
ठीक है जी, देख लो एक बार ध्यान से, ये गौरव आएगा तो।